इंडिया एक्सप्रेस आपको दिखाए सच का आईना। नमस्कार सभी दर्शक मित्रों को। तो आज बात करेंगे आज के हिंदू पंचांग के बारे में। तो यदि आप अगर हमारे चैनल में पहली बार आए हैं तो हमारे चैनल इंडिया एक्सप्रेस न्यूज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल को प्रेस कर दीजिए ताकि आगे आने वाले वीडियो की जानकारी आपको मिल सके। और कमेंट करके ज़रूर बताइए कि आपको वीडियो कैसा लगा। तो अब देखेंगे आज का हिंदू पंचांग। आज का हिंदू पंचांग दिनांक 4 जनवरी 2022, दिन मंगलवार, विक्रम संवत 2078, शक संवत 1943, अयन दक्षिणायन, ऋतु शिशिर, मास पौष, पक्ष शुक्ल, तिथि द्वितीया शाम 5:19 तक, तत्पश्चात तृतीया, नक्षत्र उत्तराषाढ़ा सुबह 10:57 तक, तत्पश्चात श्रवण, योग हर्षण रात्रि 9:38 तक, तत्पश्चात वज्र, राहु का शाम 3:27 से शाम 4:49 तक, सूर्योदय 7:18, सूर्यास्त 18:09, दिशा सूल उत्तर दिशा में। व्रत पर विवरण। चंद्र दर्शन विशेष द्वितीया को बृहति छोटा बैंगन या कटहरी खाना निषिद्ध है। ब्रह्मपुराण ब्रह्मखंड हिंदू पंचांग। खांसी में अब ठंडी के दिन है, सर्दी की शिकायत होगी, खांसी व कफ की शिकायत होगी। दाएं नथुने से श्वास लिया और रोका, 1 से 1.25 मिनट श्वास रोका और मन में जप करो। मंत्र इस प्रकार है: नासे रोग हरे सब पीरा, जपत निरंतर हनुमत वीरा। फिर बाएं नथुने से श्वास निकाल दो। जिसको सर्दी है तो 4 से 5 बार करें, ज़्यादा नहीं। लेकिन सूखी खांसी हो तो वे लोग ये प्राणायाम ना करें। सूखी खांसी में घी के मालपुए बनाकर दूध में डुबो दो, 2 घंटे तक डूब जाएं, फिर वो मालपुए खा लो। सूखी खांसी में आराम होगा। श्री सुरेशानंद जी। हिंदू पंचांग। हृदय रोग की सरल व अनुभूत चिकित्सा। 1 कटोरी लौकी के रस में पुदीने व तुलसी के 7-8 पत्तों का रस, 2-4 काली मिर्च का चूर्ण व 1 चुटकी सेंधा नमक मिलाकर पिएं। इससे हृदय को बल मिलता है और पेट की गड़बड़ियां भी दूर हो जाती हैं। नींबू का रस, लहसुन का रस, अदरक का रस व सेव फल का सिरका समभाग मिलाकर धीमी आंच पर उबालें। 1/4 शेष रहने पर नीचे उतारकर ठंडा कर लें। 3 गुना शहद मिलाकर कांच की शीशी में भर कर रखें। प्रतिदिन सुबह खाली पेट 2 चम्मच लें, इससे ब्लॉकेज खुलने में मदद मिलेगी। अगर सेव फल का सिरका न मिले तो पान का रस, लहसुन का रस, अदरक का रस व शहद प्रत्येक 1-1 चम्मच मिलाकर लें। इससे भी रक्तवाहिनियाँ साफ हो जाती हैं। लहसुन गर्म पड़ता हो तो रात को खट्टी छाछ में भिगोकर रखें। उड़द का आटा, मक्खन, अरंडी का तेल व शुद्ध गूगल संभाग मिलाकर रगड़ कर मिश्रण बना लें। सुबह स्नान के बाद हृदय स्थान पर इसका लेप करें। 2 घंटे बाद गर्म पानी से धो दें। इससे रक्तवाहिनियों में रक्त का संचार सुचारू रूप से होने लगता है। 1 ग्राम दालचीनी चूर्ण 1 कटोरी दूध में उबाल कर पिएं। दालचीनी गर्म पड़ती हो तो 1 ग्राम यष्टि मधु चूर्ण मिला दें। इससे कोलेस्ट्रॉल के अतिरिक्त मात्रा घट जाती है। भोजन में लहसुन, किशमिश, पुदीना व हरा धनिया की चटनी लें। आंवले का चूर्ण, रस, चटनी, मुरब्बा आदि किसी भी रूप में नियमित रूप से आंवले का सेवन करें। औषधि कल्पों में स्वर्ण मालती, जवाहर मोहरा, पिष्टी, सावश्रृंग, भस्म, अर्जुन छाल का चूर्ण, 10 मूलक्वाथ आदि हृदय रोगों का निर्मूलन करने में सक्षम है। स्रोत ऋषि प्रसाद। हिंदू पंचांग। हिंदू पंचांग संपादक अंजनी नीलेश ठक्कर। हिंदू पंचांग प्रकाशित स्थल सूरत शहर, गुजरात। हिंदू पंचांग। इंडिया एक्सप्रेस आपको दिखाए सच का आईना।